خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو ایک بار پھر آپ دیکھ رہے ہیں کوکا کولا ہر لمحہ پرجوش پریزنٹڈ بائی ٹینگ اور ہماری آج کی مہمان ایک ایسی شخصیت جو کہ اگر میں کہوں کہ کسی تعارف کی محتاج نہیں ہے تو یہ بالکل کوئی رسمی سا روایتی سا جملہ نہیں ہوگا یہ بالکل فیکٹ ہے اور بہت کم وقت میں انہوں نے جس طرح راتوں رات مطلب آئی مین ایک بڑی زبردست اسٹرگل تو ہے میں نے وہ سارا جب دیکھا آج ہی تو میں بڑا متاثر ہوا کہ انہوں نے کہاں سے آغاز کر کے اپنی محنت سے آج یہاں تک پہنچی ہے لیکن میرا مطلب یہ کہ کچھ لوگ ہوتے ہیں جو بہت جلد دلوں میں گھر کر لیتے ہیں اینڈ آئی ایم شیور کہ شی از ون آف دیم تو آپ لوگ اب آج کل کوئی دوسرا اشتہار دیکھ رہے ہوتے ہیں کوئی بھی اچھا کام دیکھ رہے ہوتے ہیں تو ان کے نام کے بغیر وہ فہرست مکمل نہیں ہوتی آپ نے بھی ان کا اپ کمنگ پروجیکٹ بھی دیکھا ہم اس پر ہی بات کریں گے ہماری آج کی مہمان کسی تعارف کی محتاج نہیں ہے دا ون اینڈ اونلی مایا علی صاحبہ السلام علیکم کیسے ہیں خوبصورت آپ نے انٹرو دیا لیکن ایک بات تھی وسیم آپ نے کہا کہ راتوں رات وہ سب کچھ اسی لیے میں فوراً پاز لگا کے 9 سال کی محنت تھی یہ 9 سال اسی لیے اس پہ پاز لگا کے پھر پورا ڈسکلیمر دیا کہ واٹ آئی ایگزیکٹلی مین کہ کچھ لوگ ہوتے ہیں جو بہت ساری اپیئرنسز کے بعد اچھے لگنا شروع ہوتے ہیں کچھ لوگ ہوتے ہیں ایک ہی اپیئرنس میں بس ان کو وہاں سے یاد آتا نا جہاں سے ان کو پسند آنا شروع ہوتا ہے بہت لمبی ورنہ میں نے آپ کی پوری اسٹرگل آج دیکھی تو آپ نے ویسے انٹرسٹنگلی انٹرنشپ سے آغاز جی بالکل نیوز چینل جی جی وہ اب چینل کا بھی نام لے سٹی 42 کو ایسا مسئلہ تو وہاں آپ وہاں کس ارادے سے گئی تھی کہ میں سٹی 42 میں انٹرنشپ مجھے صرف انٹرنشپ کرنی تھی کیونکہ میں نے جو میس کمیونیکیشن میں ماسٹرز کیا تھا تو مجھے اس کے لیے ایک 50 مارکس کے لیے ایک مہینے کی انٹرنشپ کرنی تھی کیوں کہ کہیں سے کوئی مجھے اجازت نہیں تھی اور میں نے کبھی سوچا بھی نہیں آپ نے یہ کام کرنا تھا جو آج آپ کر رہی ہیں یا یہ آپ بس یہ بن گیا اور جب میں نے شروع کیا یہ کام تو مجھے لگا میں اسی جگہ کے لیے بنی تھی اب میں کہیں نہیں جاؤں گی اوکے اور اس دوران آپ کو کچھ گھر والوں کی طرف سے شروع بہت مطلب بابا کی طرف سے بہت تھا ناراض رہے وہ بہت بہت ٹائم تک اب تو لوگ یہاں پہ بیٹھ کے بول رہے ہوں گے ہاں ہاں مایا ہمیں پتا ہے تمہارے بابا کے ساتھ ایشو تھا وہ سب کچھ تھا تو لیکن اب تو سب ٹھیک ہے اب تو سب صحیح ہے اس پروجیکٹ کے بارے میں بتائیے جو جی جو ابھی آپ نے دیکھا پرے ہٹ لب جو فلم آ رہی ہے ہماری بڑی عید پر اور شہریار منور ہے میرے ساتھ عاصم رضا کی ڈائریکشن ہے احمد علی بٹ ہیں زارا نور عباس ہیں پریشے ہیں ایک لمبی کاسٹ ہے اور آج میں آپ کے پاس ابھی سوری میں لیٹ ہو گئی ہوں میں پروموشن کے لیے گئی ہوئی تھی ایک جگہ تو اس کا گانا ہے اور ابھی آپ کو بہت کچھ بڑے بڑے شادی کے گانے نظر آئیں گے خوبصورت لوگ نظر آئیں گے اس کی اسٹوری کے بارے میں ظاہر ہے میں آپ سے یہ نہیں کہوں گا کہ آپ وہ سارا کچھ بتاؤں گی نہیں آپ کو نہیں نہیں میں کہوں گا بھی نہیں آپ سے بالکل نہیں کہوں گا میں اور ظاہر ہے نا آپ کوئی پروموشنل شو نہیں کر رہے مووی کا لیکن آپ اگر جو بھی آپ اس مووی کے بارے میں کہنا چاہیں تو آپ وسیم ابھی تک جتنی فلمس آپ نے یا میں نے دیکھی ہیں آپ کو نظر آیا ہوگا کہ اس میں کامیڈی بہت ہے کسی میں ایکشن ہے جو میری لاسٹ فلم تھی تیفا اس میں ایکشن تھا وہ سب کچھ تھا لیکن اس فلم کے بارے میں کہوں گی کہ بہت سالوں کے بعد لوگ کلاسک رومانس دیکھنے والے ہیں آل رائٹ چلیں دیکھتے ہیں اچھا چلیں یہ اس مووی سے ریلیٹڈ بھی اور بطور مجموعی میں بات کر رہا ہوں جی آج کل موویز کو لے کے ایک اور چیز بہت زیادہ انڈر ڈسکشن ہے آئٹم نمبرس جی مجھے بتائیں یہ کیا ہوتا ہے ہاؤ ڈو یو ڈیفائن اینڈ آئٹم ویسے مجھے یہ لگتا ہے کہ فلم آپ جب دیکھنے جاتے ہیں تو آپ انٹرٹین ہونے کے لیے جاتے ہیں آپ جب 500 روپیہ خرچتے ہیں یا 300 روپیہ تو آپ کو لگتا ہے کہ اچھا مجھے انٹرٹین ہونا ہے بڑے پردے پہ انجوائے کر کے واپس آنا ہے مجھے یہ لگتا ہے کہ وہاں پہ جو گانے ہیں سارے کے سارے وہ آپ کو انٹرٹین کر رہے ہوتے ہیں اب آپ اس کو آئٹم نمبر کہتے ہیں ڈانس نمبر کہتے ہیں یا شادی نمبر کہتے ہیں کچھ بھی کہتے ہیں یہ ایک ایسی ٹرم ہے جو کہ یوز نہیں ہونی چاہیے کوئی اور ٹرم یوز ہونی چاہیے اس کے بجائے آپ کے خیال میں اٹ از فائن اگر اس کو آئٹم نمبر کہنا تو کیا ہے اٹس جسٹ ا سانگ مجھے لگتا ہے گانا ہوتا ہے آپ چاہے آئٹم نمبر کہیں چاہے نہ کہیں یہ ٹرم کہاں سے آئی ہے انڈیا سے آئی ہے یہ ٹرم کہاں سے آئی ہے آئی تھنک ان کی طرف سے آئی ہے کیونکہ ہم لوگ تو بہت سالوں سے اگر آپ ہماری پاکستان کی بہت پرانی فلمس بھی دیکھیں اس میں بھی کئی ایسے گانے ہیں کہ آج بھی سنے جائیں تو آپ کا دل کرتا ہے کہ آپ اس پہ اٹھ کے ناچو ڈانس کرو تو مجھے لگتا ہے کہ یہ تو صرف گانا ہے ایک اعتراض اگر آئٹم نمبرس پر یہ ہو تو ٹھیک ہے یا نہیں کہ بھائی کیونکہ اس کی کمرشل ایک ویلیو ہے اس لیے اسٹوری میں اس کا جواز بنتا ہو یا نہ بنتا ہو انٹرٹینمنٹ کے نام وہی بات میں نے آپ سے کہ انٹرٹینمنٹ کی بات ہے پھر وہ انٹرٹینمنٹ چاہے آپ کو پہلے مل رہی ہے چاہے بعد میں مل رہی ہے لیکن ایک ہوتا ہے کہ آپ ایک مووی چل رہی ہے ایک اسٹوری چل رہی ہے وہ بھی ایک انٹرٹینمنٹ ہے لیکن ایک ہوتا ہے کہ انٹرٹینمنٹ کے نام پر
वो कुछ हदूद क्रॉस हो जाती हैं आइटम नंबर्स के नाम पर, ऐसा होता है आपके ख्याल में? वसीम, जब आप कहीं जाते हैं किसी भी जगह पे तो आपको गेस्ट पेरेंट्स भी तो देते हैं ना, सब देते हैं, मैं भी करती हूँ, आप भी, तो बस समझा कि ये जो गाना है ये कोई गेस्ट पेरेंट्स होती है। देखिए, जब मैं किसी कहीं गेस्ट पेरेंट्स दूंगा या आप गेस्ट पेरेंट्स देंगे तो जाहिर है हम लोग कुछ डिकोरम होगा ना उसका, तो क्या वो डिकोरम या क्या वो डिसेंसी कॉम्प्रोमाइज होती है आइटम नंबर में? आपने ये देखा है कि हर गाने पे या हर फिल्म में जब आप इस तरह की बात करेंगे, गाना आता है तो कहीं ना कहीं कनेक्शन बन रहा होता है कि आपके आर्टिस्ट वहाँ पे चले गए, आपके एक्टर्स वहाँ पे बैठ के कुछ ना कुछ कनेक्शन होता है या जबरदस्ती का बनाया हुआ होता है? नहीं नहीं नहीं, होता है। अच्छा, ये आइटम नंबर अंकल बहुत ज्यादा जेरे बहस है, तो आपके शो में ज्यादा है मुझे लगता है। आपको उसका एग्जैक्टली बैकग्राउंड बताता हूँ। ये उस वक्त की बात है कि जब एक शो में हमजा अली अब्बासी साहब ने इस पर कमेंट किया और फिर ये बहुत ज्यादा डिस्कशन में आया, तो वहां से हमने कहा कि अच्छा, जब फिल्म इंडस्ट्री में भी इसको लेके बहस है तो फिर हम इसको क्यों ना डिस्कस करें। शहरयार मुनव्वर आए थे हमारे शो। जी बिल्कुल आए थे। आपने देखा? मैंने देखा। उन्होंने क्या कहा, जरा एक लम्हे को देखिएगा, क्या ओपिनियन है आपका आइटम नंबर्स के बारे में? देखिए, ये जो वर्ड है आइटम नंबर, लोगों को इसका मतलब पता क्या है? ये तो फिल्म से आता नहीं है, ये तो शोज से आता है जो कि आज तक इतने बड़े हैं। पंजाब में आप जाएं, जो बड़े बड़े शोज होते हैं, स्टेज शोज, आइटम नंबर तो वहां से आता है, आज भी होता है। लेकिन फिल्म में आप लोग ये टर्म यूज करते हैं ना, आइटम नंबर है जी इस फिल्म में, नहीं है आइटम नंबर, है आइटम। दैट्स व्हाई आई एम सेइंग इट्स रॉन्ग, बिकॉज आइटम नंबर तो होता है और आज भी उधर होता है, आप जाके देखिए। आइटम नंबर होता है, आइटम नंबर्स होने चाहिए, यानी आपका क्या ओपिनियन है? नहीं नहीं नहीं, मैं कह रहा हूं उसको आप बोलते गलत है, दैट्स नॉट आइटम नंबर। आप लोग बोलते हैं भाई, फिल्म इंडस्ट्री के लोग। इफ यू आस्क मी, अगर मुझसे आप पूछे, मैं ये कहता हूँ कि अगर सीन की रिक्वायरमेंट है तो होना चाहिए, आप ये कह रहे हैं, तो आप उसको दिखा रहे हो उस टाइम पे। सही है। देखिए, उनकी भी वही बात है कि एंटरटेनमेंट होने के लिए आपके गाने होते हैं, लेकिन हमजा अली अब्बासी की वो बात नहीं है शायद। मैं उनका भी ओपिनियन दिखाया था, फिर आप बताइए हमजा अली अब्बासी साहब की क्या राय है इस बारे में। मैं मिन्तें करता हूँ हमारे पाकिस्तानी डायरेक्टर्स को, प्रोड्यूसर्स को, कि हमारी फिल्मों में आइटम नंबर्स ना रखा करें। क्योंकि देखें, आप 16 साल के और आपने एक पाकिस्तानी आइटम नंबर पे डांस किया, आपका टैलेंट तो असाइड, लेकिन मुझे पर्सनली जाती तौर पे बड़ा दुख हुआ, और ये हमारा कसूर है जो हम फिल्म बनाने वाले हैं, करने वाले हैं। अगेन, एवरीबडी इज फ्री टू डिसएग्री विद मी ऑन दिस। ना, हमें नहीं चाहिए कि हम आप जैसे, मैं अपोलोजाइज करता हूँ आपसे, मैं माफी मांगता हूँ। आप डिसएग्री करती हैं? मैं आपको एक चीज बताती हूँ कि हर इंसान की अपनी ओपिनियन होती है, हर कोई किसी हर चीज को दूसरी तरह से देखता है। ऐसा ही मेरा नजरिया कुछ और होगा, आपका कुछ और। तो इस मामले पे आपकी राय मुख्तलिफ है कमजाली बस आपकी राय उससे? मुझे लगता है मेरी राय है, मुझे ये मानना है कि फिल्म आपको एंटरटेन करने के लिए बनाई जाती है। लेकिन एंटरटेनमेंट के नाम पे क्या सब चलेगा? अब नाम पे क्या मतलब, नहीं, वो गाना है, मेरे नजर में वो गाना है। गाने के नाम पे सब चलेगा? सबसे क्या मतलब है आपका, सबसे क्या मतलब? नहीं, क्या होता है आइटम नंबर पे? ऐसे तो बहुत से गाने, कुछ लोगों ख्याल है कि कुछ लिमिट्स क्रॉस होती है, आपके ख्याल में नहीं होती हो? नहीं, लिमिट्स क्रॉस की बात नहीं, अपना ओपिनियन है। तो नहीं, आई थिंक वसीम, लिमिट्स तो क्रॉस नहीं होती। नहीं, मुझे नहीं लगता। आपके ख्याल में आइटम नंबर्स को हम डिसेंट कह सकते हैं? मुझे ये लगता है कि फिल्म में सब गाने होते हैं, और कोई शादी नंबर होता है, कोई दूसरा गाने का नंबर होता है, कोई। चले, हम इसको सब इस बहस को छोड़ के अगला सवाल, मासूमाना सवाल। क्या माया अली के ख्याल में पाकिस्तान, हम स्पेसिफिक किसी एक्ट्रेस को, किसी फिल्म को टारगेट नहीं कर रहे, जनरली हालिया जो फिल्में आई है पाकिस्तान में जिन्होंने नाम बनाया, उनमें जो गाने होते हैं उसको कोई आइटम नंबर कह ले, कोई गाना कह ले, कोई डांस नंबर कह ले, कोई प्रोमोशन, कोई कुछ भी कह ले, क्या उन गानों में डिसेंसी कॉम्प्रोमाइज हुई है आपके ख्याल में? नहीं है, सारे बड़े डिसेंट गाने यार, इसमें क्या है ऐसा? आपको नहीं लगता कि फिल्म और ड्रामे में कुछ डिफरेंस होना चाहिए? होना चाहिए। आप ड्रामा देखते हो घर पे, अगर आपको वही चीज आपको फिल्म में दिखाई जाएगी तो फिर क्या डिफरेंस रह जाएगा? तो आई थिंक कि कुछ डिफरेंस करने के बाद ही हम उसको फिल्म बनाते हैं, जिसमें आप लोग जाएं तो आपको कहा जाए कि ओह, ये कुछ डिफरेंट है, डिसेंट होता है ना। आप कंफर्टेबली वर्ड डिसेंट कह सकती हैं, लव्स गाने के बारे में बात करें, हर शादी पे जब गाने बजते हैं और उन गानों पे जब डांस होता है तो आई थिंक सिग्नेचर स्टेप्स तो वही होते हैं। सो आप, मुझे मेरे काम से बहुत प्यार है। मैं आपके लिए, मैंने इसीलिए कहा कि मैं तो कोई स्पेसिफिक बात ही नहीं कर रहा, जनरली एग्जैक्टली आई थिंक डिसेंट है आपके ख्याल में काम, सही मेरी नजर में काम है और डिसेंट है। ठीक, सही, आगे बढ़ते हैं। आप एक और जो बहुत बड़ी जो कंट्रोवर्सी कह लें या जो भी सारा मामला हुआ, जिसने पाकिस्तान में मी टू मूवमेंट को बहुत ज़्यादा वो सारा कर दिया, अली जफर साहब का और मीशा शफी साहब का, आप किस पे को ओपिनियन है? आपने जो कहा था वो तो आपने कहा था कि भाई मेरा तजुर्बा अली जफर के साथ बहुत अच्छा। बिल्कुल, मैं आज भी उसी चीज़ से खड़ी हूं। आपकी ओपिनियन इसी हद तक है या आपकी ओपिनियन इससे ज़्यादा कुछ है कि नहीं यार, अली जफर के साथ
ज्यादती भी, ये आपको लगता है? नहीं, मुझे नहीं पता ज्यादती किसने की किसने की। देखिए मैं तो अपने आई कैन स्पीक फॉर माय सेल्फ, बिल्कुल ऐसा था। मैंने तब भी अपने जो मैंने कहा था, स्टेटमेंट दी थी, मैंने यही कहा था कौन सच बोल रहा है कौन झूठ नहीं पता। लेकिन मेरे साथ भी आपकी ओपिनियन यही है कि इसमें कौन सच बोल रहा है कौन झूठ है? मेरा अभी भी वही है। और हां, आपका एक्सपीरियंस जो है वो बहुत बहुत अच्छा रहा। राइट, चला चले जी। माया अली साहबा हमारे साथ मौजूद है, क्या है टाइम है हमें ब्रेक? अच्छा ओके मैम, ओके ओके ठीक। चलिए आपने बहुत पहले जो है वो रमजान ट्रांसमिशन भी, मेरी पहली लाइव ट्रांसमिशन लाइफ की, वो कैसे? वो रमजान ट्रांसमिशन कैसा तजुर्बा? बहुत अच्छा था। बस मुझे ये पता था कि जाके सुबह जब जाना है तो ये बात करनी है, फिर मुझे एक लिस्ट दी जाती थी गेस्ट की, मैं उनके बारे में बात करती थी। अच्छा रहा, वो भी मेरे काम का हिस्सा था। कुछ नाम लेता हूँ इनके लिए, एक लफ्ज जो आपके साथ। अच्छा ओके, चलिए अभी रमजान ट्रांसमिशन की बात हुई है, सो द किंग ऑफ रमजान ट्रांसमिशन, उनसे आगाज करता हूँ। डॉक्टर आमिर लियाकत, अच्छे होस्ट हैं। इतना इसमें आप क्यों, मतलब इन एक्सप्रेशंस का क्या मतलब है? आप इस एक्सप्रेशंस पे क्यों जा रहे हैं, आप लफ्जों पे जा रहे हैं? कमाल, नहीं भाई सिर्फ अंदाजे बयां बात बदल देता है, वरना दुनिया में कोई बात नई बात नहीं। मैं तो अंदाज नहीं, अच्छे अच्छे होस्ट हैं वो। ओके, अली जफर, दिल। मीशा शफी, अच्छी खातून है। पाकिस्तान के मॉर्निंग शोज होने चाहिए। हमजा अली अब्बास, बहुत अच्छे अदाकार हैं। इमरान खान, जबरदस्त प्राइम मिनिस्टर। बिलावल नहीं, मैं आपसे एक्सप्रेशन का सवाल नहीं पूछूंगा। बिलावल आई एम पॉलिटिशियन, दैट्स इट। आइटम नंबर्स, गाने। साहिल लोधी, साहिल लोधी पाकिस्तान के अच्छे होस्ट हैं, यही कह सकते हैं। साहिल लोधी की फिल्म रास्ता पाकिस्तान की बहुत अच्छी फिल्म है, कह सकते हैं। मैं ऑनेस्टली बताऊं, मुझे बहुत मजा आया था, मुझे बाकी बहुत मजा आया था उनकी फिल्म देख के। यू विश यू वर अ पार्ट ऑफ दैट। ये आपके एक्सप्रेशंस क्या हैं वैसे? आप कुछ आप एक्सप्रेशंस पे क्यों जा रहे हैं? क्यों जा रहे हैं आप? मैंने फौरन आपकी बात पे ईमान लाते हुए, बिल्कुल लेट्स नॉट टॉक अबाउट इट। सो साहिर की फिल्म रास्ता वाज द बेस्ट मूवी जी, बहुत अच्छी थी। आपसे मैं कहूँगी आपने लाइफ की जो कुछ बेस्ट मूवीज के नाम बताए, उसमें आप एक नाम लेंगी? पाकिस्तानी फिल्म्स की बात कर रहे हैं, आप रास्ता का नाम लेंगी? हाँ, मैं पाकिस्तानी फिल्म में रास्ता का नाम लूंगी। अच्छी हो सकती थी, अच्छी हो सकती और अच्छी हो सकती थी। अच्छा, आपकी ख्वाहिश है कि काश मैं भी इस फिल्म में होती? आप क्या चाहते हैं, आपको सिर्फ एक स्टेटमेंट चाहिए, हेडलाइन चाहिए? नहीं नहीं, आपकी राय चाहिए। वसीम नहीं, क्या चाहिए आप मुझे बता दें, मैं बोल देती। मैं चाह रहा हूँ कि आप जो दिल में वो बोले, ये चाह रहा हूँ। चले जी पूछिए। सनम बलोच, एक सनम, ओह लव। आमना इलियास, आमना इलियास मॉडर्न एक्ट्रेस और फिल्म स्टार मीरा बाजी। Alright, माया अली हमारे साथ मौजूद है, एक छोटा सा वक्फा और उसके बाद कुछ और मासूमाना सवालात। आप देख रहे हैं कोका कोला हर लम्हा पुरजोश, हमारी मेहमान माया अली और कुछ कुछ लम्हात हमारे पास है, तो हम जाएंगे अपने अगले राउंड की जाने, यानी कि गुगली राउंड की जाने। ये कुछ सवालात आपकी स्क्रीन पर आई आ रहे होंगे। Okay. सही, अगर आपको सुपर पावर मिल जाए तो आप इनमें से किसका दिमाग पढ़ना चाहेंगे, क्या चल रहा है इसके दिमाग में? उस्मान खालिद बट, अली जफर या हमजा अली? बस उस्मान का मुझे पता होता क्या चल रहा है। ओके, आई थिंक अली जफर। ओके, या अगला सवाल, इनमें से किसका आपको लगता है कि आपके मजाक का बुरा मान सकता है या बांध सकती है? सनम बलोच, मीरा या सुहैया अली? आई डोंट थिंक सो, कोई भी नहीं, सारे तीनों बहुत बहुत अच्छे हैं, मतलब अच्छी दोस्ती है, खुले दिल के लोग हैं। अगला सवाल, किस सियासतदान के साथ इनमें से आप सेल्फी लेना चाहेंगे? बिलावल भुट्टो, मुराद सईद या शेख रशीद? शेख रशीद। एंड रीजन? बस ऐसे ही सेल्फी का आपने पूछा था, तो जब लेनी है सेल्फी तो शेख साहब के साथ लेनी है। राइट, अगला सवाल, इनमें से कोई ऐसी सीनियर है जिनसे थोड़ा सा डर लगता हो? नहीं, सबीना पिज़्ज़ा नहीं, नहीं, इस समय मुमताज के साथ भी काम किया और सबापा के साथ भी, तो नहीं, और आई थिंक जो समीना आप है उनके साथ शो किया है, डर नहीं। अगला सवाल, इनमें से कौन आज से 10 साल बाद भी हीरो ही आएगा? अदनान सिद्दीकी, फैसल कुरैशी या फैसल रहमान? अदनान सिद्दीकी। अदनान में बूढ़े नहीं होंगे? नहीं, वो जोन सी चक्की का आटा खाते हैं, मैं वो भी खाऊंगी। कल हमारी एक मेहमान ने कहा कि अदनान सिद्दीकी
बहुत गुड लुकिंग है लेकिन अच्छे एक्टर नहीं है, आप अग्री करती हैं इस बात से? नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है, वो एक्टर भी बहुत अच्छे हैं। उन्होंने जो एक कमर्शियल किया आपके ख्याल में तो गुड आइडिया, अभी वो मायरा खान के साथ जो किया जिसमें उनके वालिद बनते थे। हाँ तो अच्छी बात है, आई थिंक एज एन एक्टर आपको एक्सप्लोर करना चाहिए खुद को, तो अच्छी बात है। आखिरी सवाल, किस हीरोइन को इनमें से आप इंडस्ट्री की सिंड्रेला मानती हैं? मायरा खान। ओके, जाते जाते फिल इन द ब्लैंक्स। अच्छा, डैश बहुत अच्छी अदाकारा है लेकिन हीरोइन नहीं है, हीरोइन एज इन यू नो के बहुत लीड रोल या हाँ अदाकारा है अच्छी। वसीम सब हीरोइन है और सब बहुत अच्छी अदाकार है। सियासत से तो डर ही लगता है, लोगों की सियासत से तो डर लगता है। क्या ये कहना ठीक होगा कि शोबिज़ में जितनी सियासत है उतनी तो सियासत में भी सियासत नहीं है? नहीं नहीं, ये हर घर की सियासत है, ये हर जगह है, ये बड़ी हर जगह है। चलो सी बात, राइट, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू सो मच माया अली, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत सारी तालियां हमारे आज के मेहमान के लिए। हमारे कल के मेहमान होंगे साजिद हसन साहब, और जाते जाते कल एक और अहम तरीन मैच है, सेमीफाइनल है ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड का। बासित भाई, इंग्लैंड, इंग्लैंड आपके तो शुरू से आपके ख्याल में तो वर्ल्ड कप का फाते भी इंग्लैंड, मुझे लगता है अगर इंग्लैंड ये हारा तो फिर कभी दोबारा मौका नहीं, वर्ल्ड कप नहीं जीत सकता जनाब। जो अच्छा खेले, बड़ा बड़े जबरदस्त जवाब दिया आपने यार, हाँ सबसे मुनफरद जवाब इस बड़े जबरदस्त तज्जिए से भरपूर पुरमगज जवाब के साथ ही हम प्रोग्राम का इख्तिताम करते हैं। जिंदगी रही सेहत रही तो कल मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ और नासिर, पाकिस्तान जिंदाबाद।